हेलो फ्रेंड आसिफ रियारा मु आपन बसैबे जियो सिम रे कलर ट्यून केमी सेट करेंगे ससे आपण पाखे गोटे जियो सिम अच्छी और आपड़ से कलर ट्यून सेट करने चाहते फ्री रे तो निजर मनपसंद गीत को जियो कलर ट्यून रे लगे पारे सापर सी भी आपण नंबर को कॉल करेंगे से ही गीत शुणा को मिले सो गीत आप जियो सिम रे कलर ट्यून रे सेट करेंगे जदि आप जानापी चाहते केमी आप जियो सिम रे निजर मनपसंद गीत को कलर ट्यून सेट करेंगे पुणी पूरा फ्री रे तो निहाती फ्री को शेष पर्यटन देखूँ। हेलो फ्रेंड मो ना सत्य आप समस्त को स्वागत करुच्छे मोर यूट्यूब चैनल TF ओडिया वीडियो स्टार्ट करवा आगर गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन टिपी ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलें ना। आसत फ्रेंड मुझे आपको जन दूसरी इसी मोबाइल रे प्ले स्टोर ओपन करी सर्च रे क्लिक करेंगे ये क्लिक करेंगे सर्च करने जियो यही ऐप इंस्टॉल करेंगे ऐप जियोर सब सर्विसेज मैनेज करेंगे ऐप ओपन करी यापर निज जियो नंबर रे लॉगिन करने जमी कि मुझे आगु लॉगिन करी जियो नंबर लॉगिन कलापर तले ऑप्शन अच्छी जियो ट्यून्स यही ऑप्शन रे क्लिक करी ये क्लिक कलापर आपको बहुत सारा गीत फ्रेंड देखा मिले जमी कि आप देखिपुं अनलिमिटेड जियो ट्यून्स पूरा फ्री रे आप लगे पारे माय जियो ट्यून हिस्ट्री जहाँ भी मुझे आगु जियो ट्यून सेट करी तौक आसवे मोस्ट सर्च जियो ट्यून न्यू रिलीज देखिए बहुत सारा कैटेगरी ऑप्शंस अच्छी जदि आपन को गीत खोजुंट मिलूनी तो ऊपर देखिए ऑप्शन अच्छी सर्च जियो ट्यून्स ये क्लिक करके गीतर ना लिखे सर्च करेंगे गीत आपको मिल जाव ठीक अच्छे ये केमी गीत सेट करेंगे मुझे आपको जन दूसरी जमी मत सेट कर अच्छी राम सिया राम सिलेक्ट करना भी तापर से गीतार डिफरेंट लाइन आपको ये देखा मिले यही प्ले बटन में क्लिक करके गीत प्ले करके आप शुणिपारे कि मुझे शुणी पारे नहीं चैनल रे प्रॉब्लम तो जो गीत आप सेट करने चाहिए ये कौन करेंगे ऑप्शन अच्छी सेट ये सेट ऑप्शन में क्लिक करेंगे ठीक अच्छे सेट रे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड एवं आप देखिए गीत ए सेट इज योर ट्यून हैज बीन सेट ऑन योर नंबर डन क्लिक करेंगे तापर फ्रेंड आप देखिपुं राम सिया राम गीत सेट सारी तले आप देखुं 29 डेज लेफ्ट माने जियो तरफ प्रति मास गोटे फ्री गीत मिली था आप प्रति मास गोटे गीत फ्री रे सेट करेंगे जब आप गोटे अधिक गीत चेंज करने चाहिए एसीपी आपको पैसा देवाक पड़ो तो कौन पैसा देवे गोटे मास गोटे गीत सेट करूँ पुणी नेक्स्ट मंथ आप नुआ गीत लगे ने एमती आप जियो सिम निजर मनपसंद गीत को कलर ट्यून सेट करेंगे एवं जार भी कल आसो से गीत शुणा मिले जो गीत आप निज जियो नंबर कलर ट्यून सेट करेंगे जैसे आपको फ्री भल है फ्री कुछ भी जाने मिला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।